सभी किसान भाइयों को राम राम। तो भाइयों देखो, नई टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल किसान। ये देखिए सोलर पैनल लगवाया है किसान ने खेत में, और इससे जो है सारा इनकी 80 बीघे का चक है, ये सारा इससे ही पानी चलाते हैं। देखिए यहाँ पानी चल रहा सोलर पैनल से, और ये यहाँ से पानी होगा जाता। ये देखिए पूरा चक इससे ही भरता है इनका। ये देखिए सोलर पैनल, ये यहाँ पे बच्चे नहा रहे हैं। देखो